हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेबल ट्रीट्स। आज मैं अदरक की कतली बनाने जा रही हूँ। अदरक की कतली जाड़े में एक बहुत ही आसान सी मिठाई है जो कि सर्दी जुकाम से बचाती है, खांसी में आराम पहुँचाती है। तो ये हम जाड़े में इसका यूज़ करते हैं। इसके लिए मैंने 100 ग्राम अदरक, 100 ग्राम चीनी ये लिया है। इसके साथ ही 1 कप दूध लूँगी मैं। इसके बाद 1 टेबल स्पून मैंने घी लिया हुआ है। तो सबसे पहले हमें अदरक के छिलके उतार लेने हैं। छिलके आप देख रहे हैं, इसकी जो गांठों के बीच के जो हैं वो भी हमें सारे छिलके अच्छी तरह से उतार लेने हैं। तो हम इसको सारे इसके छिलके हम पहले उतार लेंगे और बहुत छोटा टुकड़ा ना रखें क्योंकि इसको अभी हमें किसना भी है। तो मैंने सारे इसके छिलके निकाल के अलग कर लिए हैं। अब इसके बाद इसको मैं किसनी से किस लूँगी। अदरक में बहुत सारे रेशे होने की वजह से हमें इसे किसने के बाद ही हमें इसे मिक्सर में से निकालना है, क्योंकि मिक्सर में से डायरेक्ट निकाला तो ये जो है अदरक जो है अदरक टुकड़े रह जाते हैं किस मिक्सर में, इसलिए हमें पहले इसको किस लेना है। और इसके बहुत छोटे टुकड़े ना काटें ताकि आराम से किसनी में किस जाए। ये बहुत ही अच्छी और फ़ायदेमंद मिठाई है। इस तरह से मैंने सारे अदरक को किस लिया है। अब इसे मिक्सर में से भी निकालना होगा। तो मिक्सर के जार में इसको रख के हमें इसको और बारीक कर लेना है ताकि जो इसके रेशे हैं वो मुंह में ना आए। तो हम इसको और बारीक कर लेंगे। इसको किसने में लगभग इसमें 3-4 मिनट लग जाते हैं। 2-3 बार हिला के और फिर आप किस लीजिए। और थोड़ा बहुत अगर रेशा रह भी जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये इस तरह से मैंने इसको बारीक कर लिया है। अब हमें एक पैन लेना है और पैन में हमने वो जो 1 टेबल स्पून हमारा घी था वो लिया है। और घी गर्म होने के बाद हम इसमें अदरक डाल लेंगे और हल्का सा इसको भूनेंगे। इसको 2 से 3 मिनट तक हम इसे अदरक को इसमें घी में भूनेंगे। और टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगता है, अच्छी लगती है ये मिठाई। तो इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसको हम लोग 2-4 मिनट इसको हम लोग भून रहे हैं। और घी भी ज़्यादा नहीं लेना है, घी भी बस 1 टेबल स्पून बहुत होगा 100 ग्राम के लिए। फिर अगर आप अदरक की क्वांटिटी बढ़ाते हैं तो उसके हिसाब से आप घी और चीनी की मात्रा बढ़ा दें। तो ये हमें 2 से 3 से 4 मिनट इसे हमें भूनना है। इसको आपको जो थोड़ा सा इसका रंग बदल जाता है, बहुत तो नहीं पर थोड़ा सा हल्का सा रंग बदलता है। इसके बाद फिर ये 1 कप मैंने इसमें दूध डाला है। और दूध डालने के बाद हमें इसे कंटिन्यूस सिम पे इसको हमें चलाते रहना है ताकि अदरक जो है वो गल जाए हमारा। और जब हम अदरक को दूध में मिलाकर इसको जब हिलाते रहते हैं तो एक तो अदरक का थोड़ा सा जो तीखापन है वो भी थोड़ा कम हो जाता है। और इसीलिए इसको सिम पर ही हमें चलाते रहना है। इसको भी चलाने में हमें 3-4 मिनट में गल जाता है ये भी। तो हम इसे अच्छी तरह से चलाते रहते हैं। और जब आपको लगे कि अदरक हल्का सा थोड़ा सा गल गया है, वो दिखने लगता है, समझ में आ जाता है, तभी हम इसमें फिर चीनी डालते हैं। देखिए थोड़ा सा गाढ़ा और गाढ़ा हो गया है, दूध भी गाढ़ा हो गया है। इसके बाद हमने इसमें जो 100 ग्राम चीनी थी वो इसमें डाली है। और फिर इसके बाद फिर इसको हिलाते रहेंगे जब तक कि हमारा ये जो मिश्रण है वो गाढ़ा ना हो जाए। कतली जमने लायक हमारा ये मिश्रण ना हो जाए तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। बहुत ही अच्छा रंग आता है, इसमें और कुछ भी आर्टिफिशियल डालने की ज़रूरत नहीं है। और ये अगर गले में प्रॉब्लम है या खांसी हो रही हो तो ये आप इसको ये मिठाई आप एक रोज़ अगर आप खाते रहें, खिलाते रहें खांसी आने वाले को तो बहुत आराम मिलता है इससे। और ज़्यादा तीखा भी नहीं था इसलिए बच्चे भी इसको खा सकते हैं। तो बस हम इसे ऐसे ही हिलाते रहेंगे और जब ये अच्छी तरह से बर्फ़ी के जमने लायक, कतली की जमने लायक गाढ़ा हो जाएगा तब हम इसे प्लेट में, इसको हम ग्रीस लगी प्लेट में इसको हम
फैला देंगे। पक रहा है अभी। इधर एक प्लेट ली है मैंने, इसके बाद इसमें घी का ही मैंने इसको ग्रीस किया है। इसको ब्रश से अच्छी तरह से घी चारों तरफ स्प्रेड कर लीजिए। बहुत ही टेस्टी लगती है ये मिठाई, और फ़ायदेमंद तो है ही है, तो आप एक बार ज़रूर इसको ट्राई करें। इस तरह से सब मैंने घी लगा लिया है, और इसके बाद फिर इसमें मैंने ये जो मेरा हो गई थी, मेरी लगभग मिठाई गाढ़ी हो गई थी, तो मैंने इसको इसमें फैला दिया है। ये देखिए होने आ गई, ये हो गई है। अब आराम से जम जाएगा। आप चाहें तो इसको प्लेट में लेके पानी लेके चेक भी कर सकते हैं। जब इसकी बॉल बनने लगे तभी आप इसको इस पे प्लेट पे फैलाएं। तो ये मैंने प्लेट पे फैला ली है। ऊपर से मैंने कोकोनट का जो ग्रेटेड था, वो कोकोनट से मैंने इसको गार्निशिंग किया है, इसको सजा लिया है। इसके बाद मैंने इसको कम से कम 2-3 घंटे के लिए छोड़ दिया था। जब पूरा ठंडा हो गया तब मैं इसकी जो कतली है वो काटने जा रही हूँ। इसको आप कितनी मोटाई का रखते हैं वो आपके ऊपर है, पर मैं इसकी हमेशा कतली छोटी छोटी काटिए, ताकि ज़्यादा गर्म भी ना हो। आप एक बार में एक खाएं तो गर्म भी नहीं पड़ना चाहिए अदरक, इसलिए हमें छोटी छोटी इसकी हमें पर जो कतली है वो काटनी है। बहुत आराम से बन जाती है। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से कट गई, और ठंडा होने के बाद भी काट सकते हैं, ऐसा भी नहीं कि गरम गरम ही काटना है। तो इसके बाद आप इसको काटने के बाद आप इसको एयरटाइट डब्बे में रख लें, और काफ़ी दिन तक ख़राब नहीं होती। देखिए छोटी छोटी मैंने काटी है इसकी कतली, और मैंने इसकी ना चौड़ाई भी कमी रखी है, मोटाई भी कमी रखी है, तो पतली पतली मैंने काटी है। तो इस तरह से हमारी जो अदरक की कतली है वो तैयार है। देखिए कितना सुंदर रंग आया है, और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट होती हैं, क्योंकि जब हम दूध डालते हैं तो इसमें हमें थोड़ा सा दूध का भी टेस्ट आता है। और ये जो है वो औषधि के रूप में भी आप इसको खांसी वगैरह में खा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर दें, और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मुझे मेरे जो अगले जो वीडियोज़ हैं वो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। थैंक यू फॉर वॉचिंग।